तो आज हम लोग जा रहे हैं अपनी 1988 मॉडल स्टैंडर्ड को स्टार्ट करने। देखते हैं ये वन किक में विदाउट एक्सीलेटर स्टार्ट होती है कि नहीं। देखिए मैं एक्सीलेटर को टच नहीं करूंगा। देखिए तो ये गाड़ी स्टार्ट हो गई है। इसका तो ये बिना एक्सीलेटर के भी स्टार्ट हो जाती है। तो काफ़ी सुंदर लग रही है ये। देखिए कितनी अच्छी स्टैंडर्ड। ओल्ड मॉडल गाड़ी सबसे बेस्ट होती है। अगर आपके पास ओल्ड स्टैंडर्ड हो तो आप ज़रूर रखिए और वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।